सबसे पहले आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। आज अपनी बात की शुरुआत और अंत दोनों ही मैं माँ से करूँगा। तो विवेक भाई सुनना कि मेरी हर बुराई को मिटाकर मुझे अच्छा बना देती है। मेरी हर बुराई को मिटाकर मुझे अच्छा बना देती है। अपने गले से लगाकर वो मुझे फिर से बच्चा बना देती है। मेरी हर बुराई को मिटाकर मुझे अच्छा बना देती है। अपने गले से लगाकर वो मुझे फिर से बच्चा बना देती है। और मेरे लिए वो झूठ भी बोलती है। मेरे लिए वो झूठ भी बोलती है, लेकिन दुनिया की नजरों में मुझे सच्चा बना देती है। बहुत शुक्रिया। एक शेर ऐसे सुनना कि वैसे तो उसकी उम्मीदों पर खरा नहीं उतरा, वैसे तो उसकी उम्मीदों पर खरा नहीं उतरा, लेकिन मुझे देखकर मेरी माँ का कभी चेहरा नहीं उतरा। वैसे तो उसकी उम्मीदों पर खरा नहीं उतरा, लेकिन मुझे देखकर मेरी माँ का कभी चेहरा नहीं उतरा। अपने रास्तों पर लड़खड़ाया भी बहुत ज्यादा, अपने रास्तों पर लड़खड़ाया भी बहुत ज्यादा। मैं हर एक शख्स की नजर से उतरा, लेकिन अपनी माँ की पलकों से नहीं उतरा। एक ऐसे सुनना कि जैसे मेरी माँ देखती है बिल्कुल वैसे ही देखा करो, जैसे मेरी माँ देखती है बिल्कुल वैसे ही देखा करो। ऐ दुनिया वालों ऐब नहीं सिर्फ मेरा हुनर देखा करो। जैसे मेरी माँ देखती है बिल्कुल वैसे ही देखा करो। ऐ दुनिया वालों ऐब नहीं सिर्फ मेरा हुनर देखा करो। और ये माना कि तुम्हारी आंखें सब कुछ बहुत साफ देखती हैं, ये माना कि तुम्हारी आंखें सब कुछ बहुत साफ देखती हैं, लेकिन बेहतर होगा मुझे मेरी माँ की धुंधली नजर से देखा करो। बेहद शुक्रिया। एक ऐसे लिखा था कि मैंने हर रिश्ते में मतलब की मिलावट देखी, मैंने हर रिश्ते में मतलब की मिलावट देखी, सिर्फ माँ के प्यार को ही मैंने सबसे खरा पाया। मैंने हर रिश्ते में मतलब की मिलावट देखी, सिर्फ माँ के प्यार को ही मैंने सबसे खरा पाया। और उसने अपनी ममता की छाँव में हर घड़ी रखा मुझको, उसने अपनी ममता की छाँव में हर घड़ी रखा मुझको। मैंने इस पेड़ को पतझड़ में भी हरा पाया। एक ऐसे सुनना कि उसकी दुआ हर घड़ी हर पल मेरे साथ चलती है, उसकी दुआ हर घड़ी हर पल मेरे साथ चलती है। थक कर बैठता हूँ किसी पेड़ के नीचे तो हवा अपने आप चलती है। उसकी दुआ हर घड़ी हर पल मेरे साथ चलती है। थक कर बैठता हूँ किसी पेड़ के नीचे तो हवा अपने आप चलती है। यूं तो उसके पाँव 4 कदम भी उसका साथ नहीं देते, यूं तो उसके पाँव 4 कदम भी उसका साथ नहीं देते, फिर भी मेरे शहर लौटते वक्त गांव के आखिरी मोड़ तक पकड़कर मेरा हाथ चलती है। बहुत शुक्रिया। एक आकाश भाई आपको नजर करता हूं, सुनिएगा कि अपने लहू से सींचा है माने, कि अपने लहू से सींचा है माने, तब जाकर औलाद ने अपना वजूद पाया है। कि अपने लहू से सींचा है माने, तब जाकर औलाद ने अपना वजूद पाया है। और बाप ने घिसी हैं अपनी एड़ियां, तब जाकर बच्चे के पेट में दूध आया है। और तुम्हें पास के दवा खाने पे उनकी दवा नहीं मिलती तो खाली हाथ लौट आते हो। तुम्हें पास के दवा खाने पे उनकी दवा नहीं मिलती तो खाली हाथ लौट आते हो। और कभी वो तुम्हारी पसंद के खिलौने शहर के आखिरी कोने से भी ढूंढ लाया है। एक ऐसे सुनना कि कमाई गई सारी की सारी दौलत बहुत कम लगती है, कमाई गई सारी की सारी दौलत बहुत कम लगती है। वो आज भी अपने पल्लू के छोर में मेरे लिए गुल्लक रखती है। कमाई गई सारी की सारी दौलत बहुत कम लगती है, वो आज भी अपने पल्लू के छोर में मेरे लिए गुल्लक रखती है। उसके दिए पैसों में उसका कमाया सवाब भी शामिल है, उसके दिए पैसों में उसका कमाया सवाब भी शामिल है। जैसे जैसे खर्च करता हूँ वैसे वैसे मेरी जेब भरती है। बहुत शुक्रिया। एक सुनना कि वो सिर्फ मेरा सच या झूठ ही नहीं बोलने की वजह भी जानती है, वो सिर्फ मेरा सच या झूठ ही नहीं बोलने की वजह भी जानती है। उसका हिस्सा हूं मैं और वो खुद को बहुत अच्छे से पहचानती है। वो सिर्फ मेरा सच या झूठ ही नहीं बोलने की वजह भी जानती है। उसका हिस्सा हूं मैं और वो खुद को बहुत अच्छे से पहचानती है। औलाद और माँ के रिश्ते से बड़ा और कोई रिश्ता है ही नहीं, औलाद और माँ के रिश्ते से बड़ा और कोई रिश्ता है ही नहीं।
मैं मानता हूं उसे अपना खुदा और वो मुझे पूरी दुनिया मानती है। एक आखिरी शेर पढ़ के अपनी जगह लूंगा। वो मजबूर है फटे पुराने कपड़े पहनने को, ये उसकी बदनसीबी है। वो मजबूर है फटे पुराने कपड़े पहनने को, ये उसकी बदनसीबी है। लेकिन बेटे को आज तक महसूस नहीं होने दिया कि घर में गरीबी है। वो मजबूर है फटे पुराने कपड़े पहनने को, ये उसकी बदनसीबी है। लेकिन बेटे को आज तक महसूस नहीं होने दिया कि घर में गरीबी है। तुम साथ रहकर भी जान नहीं पाते कि उसको बुखार है। तुम साथ रहकर भी जान नहीं पाते कि उसको बुखार है, और वो रोज तुम्हारी नजर उतारती है। बताओ कोई और करीबी है?